डेंगू चिकनगुनिया के बाद अब दिल्ली में बर्ड फ्लू की दस्तक से लोग दहशत में हैं और डर में हैं। 8 और पक्षियों की मौत होने के बाद फैसला ये लिया गया कि डियर पार्क को भी बंद कर दिया जाए। आज दोपहर 2 बजे गोपाल राय डियर पार्क का दौरा भी करने वाले हैं। इससे पहले 2 पक्षियों की मौत के बाद चिड़ियाघर को भी बंद कर दिया गया था। पिछले 5 दिनों में तकरीबन 1.5 दर्जन पक्षियों की मौत हो चुकी है। H5 एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस के बढ़ते दायरे को देखते हुए सरकार ने रैपिड रिस्पांस और कंट्रोल रूम का गठन किया है। 3 तस्वीरें आपके सामने टेलीविजन स्क्रीन पर। डियर पार्क को बंद कर दिया गया है 7 और पक्षियों की मौत के बाद। दूसरी तरफ सवाल इस बात को लेकर कि आज जो स्पेशल टीम बनाई गई है बर्ड फ्लू से निपटने के लिए, इसकी जांच के लिए, वो टीम आज दिल्ली के गाजीपुर मुर्गा मंडी का दौरा करने वाली है। इस बीच 50 सैंपल जालंधर भेजे गए हैं और वहां से रिपोर्ट आने का फिलहाल इंतजार किया जा रहा है। लेकिन बर्ड फ्लू से दिल्ली दहशत में है, जिसकी वजह से हौस खास इलाके के डियर पार्क को बंद किया गया है। डियर पार्क के बारे का जायजा लिया न्यूज वर्ल्ड इंडिया संवाददाता अभिषेक दुबे ने। चिकनगुनिया और डेंगू के बाद दिल्ली में अब बर्ड फ्लू का कहर आ चुका है। दिल्ली में कई पक्षी बर्ड फ्लू की वजह से मर गए हैं और पिछले 36 घंटे में 10 से 12 पक्षियों की मौत हो गई है। जांच के बाद पता चला कि इन पक्षियों की मौत बर्ड फ्लू की वजह से हुआ है। बर्ड फ्लू इससे पहले भी देश में हुआ था, उस पर रोकथाम के लिए काफ़ी मेहनत सरकार ने की थी, लेकिन एक बार फिर से बर्ड फ्लू का कहर जारी है। आप देख सकते हैं इस वक्त मैं डियर पार्क में खड़ा हूँ और ये वही दिल्ली का डियर पार्क है जहाँ पर बर्ड फ्लू की वजह से पक्षियों की मौत हुई है और इसको बंद कर दिया गया है ताकि आगे और पक्षियों की मौत ना हो। और जांच टीम बनाई गई है दिल्ली के हेल्थ मिनिस्टर की तरफ से ताकि वो जांच करके ये पता कर सके कि इन मौत की वजह क्या है, बर्ड फ्लू कितनों में फैला है और उसको कैसे रोका जा सके। इसके अलावा आज गाजीपुर मंडी में, जहां मुर्गों की मंडी है, जहां मुर्गे बेचे जाते हैं, वहां भी टीम जाएगी, जांच करेगी ताकि ये पता चल सके कि उन मुर्गों में कहीं बर्ड फ्लू तो नहीं फैल गया है और अगर ऐसी स्थिति होगी तो जल्द से जल्द उसको भी बंद करवाया जाएगा ताकि लोगों को बर्ड फ्लू ना फैले, उनके अंदर बर्ड फ्लू का जो वायरस है वो ना जाए। ये खतरनाक बीमारी है और इससे कई बार लोगों की मौत भी हो जाती है। दिल्ली से कैमरामैन प्रदीप के साथ अभिषेक दुबे, न्यूज़ वर्ल्ड इंडिया। इधर दिल्ली के मंत्री गोपाल राय का कहना है कि लोगों को बर्ड फ्लू को लेकर सचेत रहने की जरूरत है, डरने की नहीं। देखिए, दिल्ली में कुछ पक्षियों की मरने की खबर के बाद उसके सारे प्रिकॉशंस को लिए जा रहे हैं। दिल्ली वालों को दहशत में आने की जरूरत नहीं है, थोड़ी सी सतर्कता की जरूरत है और सरकार पूरी तरह से जो भी सिम्टम्स आ रहे हैं उस पर क्लोज मॉनिटरिंग पूरे दिल्ली के अंदर कर रही है। और अभी जिन जिन जगहों पे संभावित इस तरह के वायरस होने की संभावना बनती है उन सब जगहों से सैंपल लिया गया है। अभी लगभग 50 सैंपल जगह जगह से लेकर के जालंधर जो लेबोरेटरी है भेजा गया है। संभवतः कल तक उसकी रिपोर्ट आ जाएगी और उसके आधार पर जो है हम लोग निर्णय ले पाएंगे। तो दिल्ली किस तरह से दहशत में आई और बर्ड फ्लू के अलग अलग जो मामले सामने आए, उसके बाद क्विक रिस्पांस टीम भी यहां पर बना दी गई है। लेकिन अलग अलग इलाकों में अब तक 17 पक्षियों की मौत हो चुकी है, उसको लेकर और ज्यादा अलर्ट है। पिछले 24 घंटे में 8 पक्षियों की मौत के बाद आज अब से कुछ देर में दिल्ली के गाजीपुर जो मुर्गा मंडी है वहां पर भी टीम पहुंच रही है जांच के लिए। इधर चिड़ियाघर के बाद डियर पार्क को भी बंद कर दिया गया है और दिल्ली सरकार की टीम गाजीपुर मुर्गा मंडी में जांच करने के लिए वहां पर पहुंचेगी। इस बीच अलग अलग जगहों से सैंपल कलेक्ट किए गए थे 50 और वो जालंधर लैब भेजे गए हैं। और इस बीच सरकार की तरफ से दावा यह किया जा रहा है कि बर्ड फ्लू से निपटने के लिए जो पर्याप्त टेमी फ्लू है उसका स्टॉक हमारे पास मौजूद है, अस्पतालों में मौजूद है, लिहाजा डरने की, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो रैपिड रिस्पांस टीम है उसकी संख्या 6 से बढ़ाकर अब 10 कर दी गई है। जहां भी कभी इस तरह का कोई मामला सामने आएगा तो वो यहां पर फौरन पहुंचेंगे। इस बीच न्यूज़ वर्ल्ड इंडिया संवाददाता अभिनव उपाध्याय हमारे साथ यहां पर जुड़ चुके हैं ज़्यादा जानकारी के साथ। अभिनव,
सवाल इस बात को लेकर सरकार अपनी तरह से सतर्क है, उसने लोगों को भी सतर्क करने की हिदायत दी है। डरने से मना किया है कि आप डरे नहीं बल्कि अलर्ट जरूर रहें। अब तक जो टेस्ट किए गए थे, क्या उनकी रिपोर्ट आ चुकी है और वो रिपोर्ट पॉजिटिव या नेगेटिव है क्या? ये डर का माहौल क्यों है? जी देखिए, जो चिड़ियाघर में सबसे पहले पक्षियों की मौत हुई थी, उन पक्षियों में से 2 पक्षियों की मौत की वजह जो है वो बर्ड फ्लू बताया गया था। वायरस 2 पक्षियों में पाया गया था और इसी की वजह से सरकार जो है बिल्कुल घबरा सी गई है। दिल्ली वालों से उन्होंने अपील ज़रूर की है घबराए ना, लेकिन सरकार अभी बहुत इस मामले को लेकर गंभीर नज़र आ रही है। दिल्ली के तमाम लोगों से सरकार ने अपील की है कि यदि कोई भी संदिग्ध पक्षी दिखता है, कोई मृत पक्षी दिखता है तो उसे हाथ ना लगाए। हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है कि तुरंत हेल्पलाइन पर फ़ोन करके सरकार को आगाह करे, जिससे कि तुरंत ही क्विक रिस्पांस टीम जो है वो मौके पर पहुंच सके। वहीं जू में पक्षियों की मौत होने के बाद कल जो है 8 और पक्षियों की मौत की खबर आई थी। सुंदर पार्क में भी 2 पक्षियों की मौत हुई थी और 50 अलग अलग जगहों से सैंपल को जालंधर लैब भेजा गया है। इस सैंपल की रिपोर्ट जो है कल यानी कि शनिवार को आने वाली है। वहीं दिल्ली सरकार उन राज्यों से भी संपर्क कर रही है जहां पर बर्ड फ्लू पहले फैल चुका है। साफ है कि एहतियात के तौर पर सरकार कोई कोताही नहीं बरतना चाहती है और यही वजह है कि अब से कुछ ही देर बाद जहां पर मैं मौजूद हूं ये गाजीपुर मंडी है और यहां पर अब से कुछ ही देर बाद दिल्ली सरकार के मंत्री गोपाल राय जो हैं अपने अधिकारियों की एक टीम के साथ पहुंचेंगे। बताया जा रहा है कि दिल्ली सरकार के तमाम अलग अलग विभाग जो हैं उनके अधिकारी भी इस टीम में मौजूद रहेंगे और यहां पर पहुंचकर निरीक्षण किया जाएगा। दरअसल बर्ड फ्लू जो है वो सबसे ज्यादा फैलने की वजह जो है वो बन सकता है यदि ये किसी पोल्ट्री प्रोडक्ट में आ जाता है तो इसके फैलने की रफ्तार जो है वो कहीं ज्यादा तेज हो जाती है, कहीं ज्यादा खतरनाक हो सकता है बर्ड फ्लू यदि वो पोल्ट्री प्रोडक्ट के संपर्क में आ जाता है तो। लिहाजा कल दिल्ली सरकार की तरफ से जितने भी पोल्ट्री का काम करते हैं, जितने भी मीट व्यापारी हैं, उनसे अपील की थी सरकार ने कि साफ सफाई बरतें और आज जो है यहाँ पर आकर निरीक्षण किया जाएगा। जो यहाँ पर चिकन या पक्षी जो भी मौजूद हैं उन्हें चेक किया जाएगा। एक टीम को यहाँ पर तैनात करके हालांकि परसों से जरूर रखा गया है, लेकिन आज गोपाल राय खुद यहाँ पर पहुंचेंगे। साफ है कि सरकार बेहद सतर्कता इस मामले में दिखा रही है और दिखानी भी चाहिए, क्योंकि यदि ये संक्रमण फैल जाता है तो काफी तेजी से ये फैलता है, इसके बारे में बताया जा रहा है और इसी एहतियात को लेकर सरकार अपनी तैयारियों में जुटी हुई है। बहुत शुक्रिया अभिनव उपाध्याय तमाम जानकारी के लिए। आप नजरें बनाए रखिए इस टीम के यहाँ पहुंचने पर और उसके मुआयने पर। अपडेट के लिए हम आपसे फिर बात करेंगे।